हेलो गाइस। देखो मेरा फेस कितना मोटा हो गया है। मैंने आपको खाना बताया ना। अब मैं इतना सा खाना खाऊंगा। और आप भी मेरी हेल्प करोगे ना मुझे पतला होने में। मैं मोटा हूँ ना। आप मेरी हेल्प करोगे ना गाइस। मुझे पतला होना है आपकी तरह। आप मेरी हेल्प करोगे ना गाइस। बहुत मजा आ रहा है। अब मैं इतना ही खाऊंगा।